حاضرین، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مع عدم الجود والكرم وعلى آله وصحبه بارك وسلم. حاضرين محترم، हुजूर सरकार आला हजरत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ार मुबारक के रूबरू आज जिस कार्य अज़ीम का उसने आगाज किया जा रहा है, नेक नियती और खलूस के साथ जिस मुहतम बिशान काम को शुरू किया जा रहा है, उसके मुतालिक फुका फरमाते हैं कि ये काम फर्ज किफाया है। और फसअलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून से हुक्म अख़ज़ करके इस आयत करीमा से इस्तदलाल करते हैं कि वमा काना المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. اور مسلمانوں سے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سب نکلیں، تو کیوں نہ ہو कि उनके हर गिरोह में से एक जमात निकले और दीन की समझ हासिल करे और लौट कर अपने कौम को डर सुनाए इस उम्मीद पर कि वो बचे। तो हाजरीन मोहतरम, इस आयत करीमा से मालूम हुआ कि तफक्कु फिद्दीन और दीन की समझ हासिल करना ये एक दीनी फरीजा है। और दीन की समझ आला वजह बसीरा हासिल करना ये उलमाए किराम पर फर्ज है। कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी। और अपने दीनी जरूरी मसाइल उलमा से दरियाफ्त करना ये अवाम पर फर्ज है। बमूजिब आयत करीमा फसअलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। और हाजरीन मोहतरम, अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला अहले फिक्र व हिकमत की मुतअल्लिक इरशाद फरमाता है, युतिल हिकमत मन यशा व मन युतिल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा। और हदीस पाक में इस आयत करीमा की तफसीर यूं आई है कि वमन युरिदुल्लाह बिही खैरन फक़हु फिद्दीन। बहरहाल हाजरीन मोहतरम, कोई फिक्र व इफ्ता के मौजू पर कोई तफसीली खिताब करना मकसूद नहीं है। अर्ज ये करना है कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसे हिकमत अता फरमाता है। और हिकमत की तफसीर हदीस पाक में फिक्र फिद्दीन से आई है। तो अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसे फकीह बनाता है और जिस किसी को भी उसने फिक्र हिकमत अता फरमाई उसको खैर कसीर से बहरावर फरमाया। तो हाजरीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने खानदान हजरत मुफ्ती रजा अली खान रहमतुल्लाह तआला अलैह पर ऐसा खुसूसी फजल करम फरमाया कि उसने इस खानदान को इस बहरे हिकमत व फिक्र फिद्दीन से इंतहाई वाफिर मकदार में हिस्सा फरमाया है।
اور خیر کثیر سے بہراور فرما. حضرت مفتی رضا علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت کے دادا حضور نے اس خاندان میں فقہ و افتاء کی بنیاد ڈالی, اور کل تک جو خانوادہ علائے کلمۃ الحق بذریعے شمشیر و تلوار کر رہا تھا, وقت بدلا دور بدلا, اب وہی کام کل کے خونخوار بربار سے لیا جائے گا. تو حاضرین محترم, حضرت قدوۃ الواصلین حضرت مفتی رضا علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہی وہ پہلی شخصیت ہے اس خاندان میں جنہوں نے فقہ و افتاء کی بنیاد ڈالی اور اس کام کا آغاز فرمایا, اور یہ سلسلہ دراز سے دراز تر ہوتا چلا گیا. الملفوظ شریف میں ہے کہ شہزادہ حضرت اشرفی میاں خلیفہ اعلی حضرت حضرت سید احمد اشرف صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ اعلی حضرت کی بارگاہ میں تشریف لائے, اور سید محمد اشرفی کی چوچوی محدث اعظم ہند کو لے کر تشریف لائے, اور چلتے وقت حضور سرکار اعلی حضرت سے عرض کیا کہ حضور یہ میرا بھانجا سید محمد اشرفی ہے, اس کو اپنی خدمت میں رکھیں اور جو مناسب سمجھے وہ کام لیں. تو حضور سرکار اعلی حضرت نے ارشاد فرمایا کہ بے شک شہزادے فقیر کے یہاں رہیں, ارے فقیر کے یہاں جو کچھ بھی ہے وہ آپ کے جد امجد حضور غوث اعظم ہی کی تو عطا ہے, اور سرکار غوث اعظم کی عطا گویا کیسی ہے؟ تو فرمایا آگے کہ فقیر کے یہاں دو فن آپ ایسے پائیں گے کہ پورے ہندوستان میں اس سے بہتر کہیں نہ پائیں گے. ایک فن کے بارے میں الگ فرمایا کہ ایک فن رد وہابیہ ہے اور دوسرا فن یہی فقہ افتاء و فتویٰ نویسی کا, کہ یہ دو ایسے فن ہیں کہ اس سے بہتر آپ پورے ہندوستان میں کہیں نہ پائیں گے. تو حضرت مفتی رضا علی خان رضی اللہ تعالی عنہ نے جو پودا اپنے زمانے میں بویا تھا وہ اعلی حضرت کے زمانے تک اتنا عظیم درخت ہو چکا تھا کہ پھر اس کی نظیر اور اس کا ثانی پورے ہندوستان میں نہیں آیا تھا. اور نہ صرف یہ حاضرین محترم, بلکہ حضور سرکار اعلی حضرت فاضل بریلوی نے اپنے اولادوں کو بھی اسی کی وصیت اور اسی کی نصیحت فرمائی. وصایا شریف جو اعلی حضرت نے اپنے وصال سے کچھ وقت پہلے تحریر فرمائے تھے اس میں مرتب ہو برادر زادہ اعلی حضرت حضرت علامہ حسنین رضا خان, اس میں اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں اپنی اولادوں سے مخاطب ہو کر کہ فقیر کے یہاں سے فتوے نکلتے ہوئے 90 برس سے زائد ہو چکے ہیں, میرے دادا حضور نے یہ کام کیا, میرے والد گرامی نے یہ کام کیا, اور میں نے مدت العمر یہ کام کیا, اور اب میں تم تینوں کو اس کی وصیت کرتا ہوں. حضور سرکار عالم فرماتے ہیں اب میں تم تینوں کو اس کی وصیت کرتا ہوں. بڑے صحابزادے حضور حجت الاسلام سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں حامد رضا تم ہو, مصطفیٰ رضا ہے, اور تمہارا بھائی حسنین رضا ہے, سب مل بانٹ کے کام کرو گے تو اللہ کے فضل اور اس کے کرم سے کر سکو. تو حاضرین محترم, آج اعلی حضرت حجت الاسلام مفتی اعظم اور علامہ حسنین میاں صاحب قبلہ کی قبروں کے سامنے جس کام کا آغاز کیا جا رہا ہے, یقیناً اس کام کو دیکھ کر ان بزرگوں کی روحیں اپنی اپنی قبروں میں خوش ہو رہی ہوں گی, کیونکہ یہی وہ کام ہے جو ان بزرگوں نے ساری زندگی تحین حیات کیا اور اس کی نصیحت بھی فرمائی, اس کی وصیت بھی فرمائی. کہ ارواح مومنین کے سلسلے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ مومنین کی ارواح اچھا برا دیکھتی ہیں,
अपने अजीज व अक़ारिब के आती जाती हैं, अच्छे काम से खुश होती हैं, बुरे काम से रंजीदा। लिहाजा यकीनन इन बुजुर्गों की रूहें अपनी कब्रों के सामने इस काम को देख कर जरूर खुश हो रही हैं। हाजरीन मोहतरम, कोई खानवादा रज़विया की तवील फतवा नवीसी की खिदमात पर कोई तफसीली गुफ्तगू करना और तफसीली रोशनी डालना मकसद नहीं है। मकसद यह है कि हमारे बुजुर्गों ने दीन की खिदमत के लिए कोई दकीका फरोग बर्दाश्त ना फरमाया और आज दारुल इफ्ता का यौम इफ्तिताह भी हमारे उन्हीं बुजुर्गों में से एक बुजुर्ग, अजीम बुजुर्ग, ऐसे अजीम बुजुर्ग की तरफ मंसूब मुलहक है कि जो कसम पुरसी और इंतहाई बेरसर समानी के आलम में काम करने वालों के लिए एक इंस्पिरेशन और एक मोटिवेटर की हैसियत रखते हैं, जिसने जिसकी जिंदगी का लम्हा लम्हा बताता है कि आंधियों की जद में चिराग इश्क़ मोहब्बत किस जवां मर्दी साबित कदमी अज़्म हौसले और इस्तकामत से जलाए रखा जाता है। आज उस अजीम बुजुर्ग का भी उसे पाक मनाया जा रहा है जिसने इंतहाई मुसीबत और परेशानी के आलम में आला हजरत के गुलशन को दायमी खिदा लगने से बचा लिया। कौन अच्छा दारा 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 दारा। नारे तकबीर, नारे रिसालत हुजूर मन्नानी मियां साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत तो हाजरीन मोहतरम, मैं अर्ज कर रहा था कि हजरत तशरीफ ले आए हैं जिनका उर्से पाक मनाया जा रहा है, हुजूर मुफस्सिर आज़म हिंद के शहजादे और उनकी आखिरी यादगार हुजूर मुफस्सिर आज़म हिंद के शहजादे हजरत अल्लामा मौलाना मन्नान रज़ा खान साहब मन्नानी मियां और उनके शहजादे हजरत मौलाना सम्मान इमरान रज़ा खान साहब सम्मानी मियां। तो हाजरीन मोहतरम, मैं अर्ज कर रहा था कि हुजूर मुफस्सिर आज़म हिंद की जानिब और उनके उर्स की तरफ आज इस दारुफ्ता के यौम इफ्तिताह को मंसूब किया गया है और हुजूर मुफस्सिर आज़म हिंद वो ज़ात जिन्होंने इंतहाई कसम पुरसी के आलम में और इंतहाई मुसीबत परेशानी के आलम में आला हजरत के इस गुलशन को दायमी खिदा लगने से बचा लिया और जिनकी जिंदगी का लम्हा लम्हा बताता है कि दीन की खिदमत के लिए अगर घर का असासा जाता है तो जाए मगर दीन का चिराग बुझ न पाए, जिन्होंने मुदरिसीन और असातिज़ा की तनख्वाह अपने घर का असासा बेच बेच कर अदा की थी ताकि आला हालत का मिशन रुकने न पाए और शबिस्तान रज़ा खिज़ा ना रसीदा रहकर हमेशा सरसब्ज़ शादाब रहे और शबिस्तान रज़ा ज़ुल्मत व तारीकी से दूर रहकर हमेशा चमकता व दमकता और मुनव्वर रहे। उसी ज़ात ने इस गुलशन को शादाब रखने के लिए एक फूल अगर रेहाने गुलिस्तान रज़ा की शक्ल में अता किया तो वहीं पर शबिस्तान रज़ा को मुनव्वर रखने के लिए अख्तारे बुर्ज हुदा भी अता किया और हुजूर कमरे मिल्लत और हुजूर ताज मिल्लत की शक्ल में शहजादे भी अता किया। उस अजीम
शख्सियत को हुजूर मुहद्दिस आज़मीन की छोछवी और दीगर अकाबिरीन जमात ने मुफस्सिर आज़म हिंद जैसे अजीम लकब से मुलक्कब किया। दादा हुजूर सरकार आला हजरत ने इब्राहिम रजा नाम से मौसूम किया और दादी जान ने प्यार और लाड में सगे बारगाह जीना की निस्बत से जिलानी कहकर पुकारा। सगे दरगाह जीना शौ तू ख्वाही कुर्ब रब्बानी के बर शेरा शरफ दारत सगे दरगाह जीना। अगर अल्लाह का कुर्ब चाहते हो तो बारगाह गौस के कुत्ता बन के रहो, इसलिए कि गौस का कुत्ता बड़े बड़े शेरों पर फजीलत रखता है। तो ये भी तो ये सगे बारगाह जिलानी भी बड़े बड़े शेरों पर बब्बर शेरों पर गालिबन हावी रहता था। और सरकारे गौसे पाक की तो बहुत बड़ी बारगाह है, सरकारे गौसे पाक के दर के दर का सग भी बड़े बड़े शेरों पर फजीलत रखता है। हुजूर मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान अल्लामा सरदार अहमद साहब क़िबला रहमतुल्लाह ताला अलैह इस शेर को थोड़ी सी तरमीम के साथ भी पढ़ा करते थे कि सगे दरगाह रजा खां शौ चू ख्वाही कुर्ब रब्बानी के बर शेरा शरफ दारत सगे दरगाह रजा खां के अगर अल्लाह का कुर्ब चाहते हो तो अहमद रजा जो के बारगाह जिलानी के सर हैं उनके दर का सर बन के रहो, इसलिए कि अहमद रजा के दर का कुत्ता भी बड़े बड़े शेरों पर फजीलत रखता है। सग हूं मैं उबैद रजवी गौसो रजा का आगे से मेरे भागते हैं शेरे बबर भी। तो हाजरी ने मौत इन बारगाहों का सग होने में जो मजा है वो शेर होने में नहीं, और इन बारगाहों के सब होने में जो मिलता है वो शेर होने में नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि उनके दर की भीख अच्छी सरवरी अच्छी नहीं। सरवरी क्या चीज है उनकी गदाई के हुजूर, उनके दर की भीख अच्छी सरवरी अच्छी नहीं। उनकी चौखट चूम कर कह रही है सरवरी, उनके दर की भीख अच्छी सरवरी अच्छी नहीं। और सरवरी पाकर भी कहते हैं गदायाने हुजूर, उनके दर की भीख अच्छी सरवरी अच्छी नहीं। तो हुजूर मुफस्सिर आलम हिंद को भी उस दर की चाकरी और गदाई की बदौलत बारगाहे जीला से बड़ी बड़ी नेमतें अता हुई। 1325 हिजरी में हुजूर मुफस्सिर आज़म की विलादत हुई। हजरत उस्ताद अज़मन ने एक कसीदा लिखा जिसमें आखिर में एक मिसरा कहा तारीख कता कि इल्म उमर इकबाल व कौले दे खुदा। जब आप इस मिसरे के हुरूफ के आदात को जोड़ेंगे तो 1325 हिजरी निकल के आएगा और यही हुजूर मुफस्सिर आज़म का सने विलादत है। आला हजरत जब जब हजरत मुफस्सिर आज़म चार साल चार महीना और चार दिन के हुए बिस्मिल्लाह खानी के मौके पर हुजूर सरकार आला हजरत ने जुमला सलासिले तरीकत की इजाजत और खिलाफत सब अता फरमा दी और उसके बाद फरमाया कि ये इब्राहिम रजा ये मेरी जबान होगा, इब्राहिम रजा मेरी जबान होगा। हाजरी ने मोहतरम लोगों ने देखा भी कि आला हजरत जैसे अल्लाह के वली की जबान से जो निकला वो पूरा होकर रहा। और आला हजरत ने फरमाया था हामिद मिन्नी अना मिन हामिद, तो हामिद रजा से ही आला हजरत की नस्ल जारी होती हुई नजर आई। और जब फरमाया कि इब्राहिम रजा मेरी जबान होगा तो हाजरी ने मोहतरम लोगों ने देखा कि खानवादे रजा में बाज़ाब्ता अगर किसी ने खिताब और तकरीर के जरिए दी खिदमत की है तो वो हज़रत मुफस्सिर आज़म मौलाना इब्राहिम रज़ा खान जिलानी की ज़ात है। तो हाज़रीन मोहतरम अल्लाह ताला हम सबको इन बुजुर्गों की मोहब्बत अता फरमाए, इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए
اور اسی طرح ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. میں تمام اپنے مہمانوں کا استقبال کرتا ہوں, خیر مقدم کرتا ہوں, سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میرے استاذ الاساتذہ حضرت غلام عبد القادر صاحب العلوی شہزادہ شعیب الاولیاء جو برہم شریف کے سجادہ نشین ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. حضرت کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں کہ حضرت کچھ کلمات ارشاد فرما دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.